हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले में आज मौसम में फिर से बदलाव देखने को मिला। जनवरी महीने में ये दूसरी बार मौसम में बदलाव आया है। मौसम में आए इस बदलाव के कारण आज सुबह से बादल छाने लगे थे, जिसके बाद से ही नारनौल शहर और उसके आसपास के इलाकों में बारिश हो रही है। वहीं मौसम के जानकारों का कहना है कि 2 दिनों तक मौसम ये बदलाव रहेगा, जिस कारण कल रविवार को भी बारिश होने का अनुमान है। इसके बाद सोमवार फिर से क्षेत्र में कोहरा छाए रहने के आसार है। मौसम में आए इस बदलाव के कारण आज एक बार फिर से ठंड बढ़ने की संभावना बन गई है, जिसके चलते हरियाणा वासियों को ठंड और बारिश से होने वाली परेशानियों से जूझना पड़ सकता है।